खांसी सर्दी की दवा समझकर अकबर अंसारी ने धान में कीड़ा मारने वाला जहर को पी लिया। परिवारजनों ने आनन फानन में सदर अस्पताल में इलाज हेतु भर्ती कराया। बता दें कि जामताड़ा थाना क्षेत्र अंतर्गत चेंगाडी गांव के अकबर अंसारी को खांसी सर्दी हुआ था। तबीयत खराब रहने की वजह से उसको पता नहीं चला कि कीड़ा मारने वाली दवा को ही खांसी की दवा समझकर 2 ढक्कन पी लिया। जब तबीयत बिगड़ने लगी तब परिजनों को बताया कि वह गलती से जहर पी लिया है, तो परिवार वाले ने आनन फानन में जामताड़ा सदर अस्पताल में भर्ती कराया, जहां डॉक्टरों ने अभी प्राथमिक उपचार किया है। उपचार के उपरांत अभी स्थिति सामान्य है। आप देख रहे हैं यूके जामताड़ा लाइव। यूके जामताड़ा लाइव में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है।